आपने जो देखा कि कंप्रेसर का जो साउंड है वो स्मूथली चल रहा है, क्योंकि किसी प्रकार की प्रॉब्लम जो है थोड़ा कंप्रेसर का जो कंप्रेसर बुल के थोड़ा रह जाती है, और क्या और कुछ समय के बाद वो कुछ अजब सा साउंड कर रहा है। आपको लगेगा कि आपको जो तेल थोड़ा मोटी हो गई है, क्या तेल की चेंज करना चाहिए, क्योंकि नहीं, इसका कोई ज़रूरत नहीं। आपको कंप्रेसर को ठीक कराना है। तो थोड़ा क्या है कि जो मोटर है वो बुल के आगे चला जाता है, और उसका जो नॉट बोल्ट है वो लूज हो जाता है। लूज होने के बाद वो बेल्ट अच्छी तरह से नहीं बुला पाता है। इसी कारण ही आपका जो आपका कंप्रेसर, एयर कंप्रेसर बहुत साउंड अजब सी साउंड कर रहा है। तो आपको लगेगा कि कोई प्रॉब्लम हो गया है, कुछ नहीं है। आप थोड़ा सा ही इसको पीछे ले आइए मोटर को, और थोड़ा नट बोल्ट से टाइट मार दीजिए। जो बेल्ट टाइट हो जाएगा वो अच्छी तरह से मैंने जो दिखाया इस तरह से ही बुलेगा। Thank you. To more knowledge, say contact me, and I say about in more knowledge about in compressor. Thank you.